सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय सिक्स व्लॉग। और सभी को सबसे पहले ढेर सारी शुभकामनाएं दिवाली की। हैप्पी दिवाली टू ऑल। और आज दिवाली है तो आज कहीं का व्लॉग नहीं होने वाला है। आज कुछ धमाकेदार चीज़ होगी, दिवाली है इसलिए। आज है हमारे पास 2 बम के पैकेट। बम दिखा शाहरुख। सो गाइस, तो हम ये 2 पैकेट लेके आए थे। तो इसमें ये वाले बम हैं और इसमें ये वाला, दोनों में 10-10 पीस हैं। तो आज ट्राई करते हैं कौन ज़्यादा दमदार है। तो सीधा चलते हैं ग्राउंड में, जो ग्राउंड खाली होगा वहीं पे टेस्ट होगा। तो सीधा ग्राउंड में चलते हैं। तो गाइस, अभी हम पूरे ओपन ग्राउंड में आ चुके हैं। यही हम सामान लाए टेस्ट करने के लिए। और ये बिल्कुल खाली ग्राउंड है, यहाँ पे कोई आग वाग लगने की कोई डर नहीं है। तो सीधा हम टेस्ट करते हैं। तो गाइस, अभी हम एक फालतू में ऐसे ही फोड़ रहे हैं। इसकी आवाज़ टेस्ट करते हैं। इस सिल्वर वाला बम में हवा चल रही है, इसलिए इनसे अभी तक बम नहीं जला है। अब अपना शाहरुख भाई ट्राई कर रहा है। भाई क्या ही साउंड थी भाई, बहुत भारी साउंड। आवाज जब अब बाल्टी पे टेस्ट होने वाला है, देखते हैं बाल्टी टिकती नहीं टिकती। गई। बाल्टी के चितड़े हो चुके हैं, अभी भी थोड़ी बाकी है, इसको लास्ट में और कर देंगे। तो चलिए अब दूसरी चीज़ का नंबर क्या लें अब की बार। ये हेलमेट ट्राई करते हैं, हेलमेट सेफ्टी हेलमेट। चलो इससे ट्राई करते हैं। सो गाइस, अब हम हेलमेट लेके आ चुके हैं और क्या हम ट्राई कर रहे हैं दोनों बम लगाने की। एक छोटी सरकार, एक बड़ी सरकार। देखते हैं कितना बड़ा धमाका होता है। ले शाहरुख, नीचे रख इसको। हेलमेट बहुत हार्ड है। अब ये जलने जा रहा है। हाँ, बहुत चल रही है, बार बार माचिस। जल गया। जब टायर की बारी है, टायर को इसमें बम डाल दिया है। बम डालते ही टायर को रोटेट कर देंगे, देखते क्या होता है। हवा चल रही है, ये अभी तक भी नहीं जला। माचिस खत्म होने वाली है। खत्म हो गई माचिस, अब एक को लेके आनी पड़ेगी। गाइस, अभी वो माचिस लेने गए हैं, मैं यहीं बैठा हूँ। और ये मोबाइल इसलिए लगा रखा है ताकि आपको स्लो मोशन शॉट भी मिले। और ये पटाखे हैं, कितने चालू हो गए। इसमें से बड़े वाले में से 3 फोड़ दिए और इसमें से 2 फोड़ दिए, अभी भी बाकी है। फुल धमाका करेंगे, स्लो मोशन शॉट भी मिलेंगे आपको। वो आ जाए एक बार माचिस लेके, फिर वापस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, अभी एक बार वापस 2 माचिस लेके आए की बार। तो देखते हैं टायर का क्या होता है। कुछ नहीं हो, टायर तो अपने बलबूते पे चल रहा है।
तगारी की बारी। इसमें भी हमने 2 बम लगाए नीचे। ये शाहरुख सेट कर रहा है। तो सारा सेट हो चुके हैं बम, बस इनको जलाने की देरी है। और वापस एक हटाया है, वो जल ही नहीं रहते दोनों। एक को हटाया और एक को ही जला रहे हैं। अब ये भी जलेगा नहीं जलेगा। शाहरुख तेरे बस की नहीं है। तो उसमें से एक और लगा दिया। ये तो तगारी के बाहर ही गिर गया था। यहाँ फोड़ते हैं, बाकी गांव के अंदर चलते हैं। तो हम वहाँ से आ चुके हैं और अब हम दूसरी जगह जा रहे हैं। गवर्नमेंट स्कूल में अभी हम ऊपर फोड़ते हैं। यहाँ पे ये स्कूल थोड़ी गांव से हाइट पे है, इसलिए यहाँ पे बहुत लाउड आवाज़ आएगी। तो हम पहले सीधा यहीं फोड़ते हैं, के अंदर फोड़ेंगे। क्या आवाज़ आएगी। चलो दूसरी जगह गाइस, क्या बोलते हो, पहाड़ के ऊपर जाके फोड़े, बहुत तगड़ी साउंड आएगी। चल ऊपर ही चलते हैं, ऊपर सीधा ऊपर ही चलेंगे। अब फाइनली हम पहाड़ पे आ चुके हैं। कितना मस्त सीन है, सनसेट हो रहा है। और हम यहाँ शांति की 12 बजा देंगे। अभी यहाँ पे हम पटाखे फोड़ेंगे ऑन टॉप पहाड़ पे। चलो भाई पहला फोड़ते हैं। अभी यहाँ पे हमने बम सेट कर दिया है। ओहो जल्दी फूटिया है। दूसरा लगा, आवाज़ ही नहीं थी, फुस निकल गया, फुस की बम। अब ये दूसरा ट्रायल। यहाँ पे भी माचिस धोखा दे रही है। जल गया। आवाज़ तो गूंजी है पर पटाखे में हमें आवाज़ नहीं आई, आवाज़ बिल्कुल नहीं थी। चलो एक और सेकंड ट्राई करते हैं, थर्ड ट्राई। तो गाइस हमारा 6 व्लॉग यहीं पे समाप्त होता है। ये एक बम बच चुका है जो हम गांव में जाके फोड़ेंगे। और ये 6 व्लॉग इसलिए लेट आया था क्योंकि मेरे एग्ज़ाम आ गए थे, इसलिए 6 व्लॉग को पोस्टपोन करना पड़ा। और सबकी हैप्पी दीपावली, और सबकी दिवाली बहुत हैप्पी हो। बम से दूरी बना के रखे, जैसा हमने वीडियो में फोड़ा वैसा कुछ ना करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। चलते हैं, मिलते हैं 7th व्लॉग में। बाय बाय।